फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ट्रैवल फुटमार्क्स। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट एक बार फिर से लेकर के आया हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सा वीडियो आप सभी के लिए। आज मैं आया हूँ फ्रेंड्स चंडीगढ़ में नए बने बर्ड पार्क में, जो कि कुछ दिन पहले ही हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा जो है इनॉग्रेट किया गया है। तो आप ये देख सकते हैं कि मैं इस बर्ड पार्क के बिल्कुल अंदर आ चुका हूँ। ये इसके अंदर का व्यू है। ये इस बर्ड पार्क के अंदर का ग्रीनरी का व्यू, ग्रीन लॉन है। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अल्टीमेट व्यू है इस पार्क का। तो बिना देर किए मैं आप सभी को लेकर के चलता हूँ इस बर्ड पार्क के अंदर और देखते हैं इसके कैसे व्यूज़ हैं। बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक।